दोस्तों जैसे ही यह कार वाला अपनी कार यहाँ रोकता है तभी यह भिखारी इस कार वाले से पैसे मांगता है। तो यह कार वाला चिप्स का खाली पैकेट भिखारी के ऊपर मारता है और जोर जोर से हंसने लगता है। तभी ये दोनों लड़के लड़की यह देख लेते हैं और भिखारी के पास जाकर सारे कचरे को कार में फेंक देते हैं। तब कार वाला गुस्से में कार से निकलने वाला होता है। तभी ये लड़की उसे अपने फोन में दिखती है। ये देखो, तुम्हारे जैसे लोगों के कारण ही इतना कूड़ा कचरा फैल रहा है। तब ये आदमी इमोशनल होकर अपने कार लेकर चला जाता है। इसके बाद यह लड़की अपने पैसे इस भिखारी को दे देती है। दोस्तों, लड़की के लिए एक लाइक कर देना।